हेलो गाइस, आज की वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों। आज हमारे पास आप लोग एक एम्पलीफायर देख रहे हो दोस्तों। इस एम्पलीफायर में दोस्तों प्रॉब्लम है क्या दोस्तों? इस एम्पलीफायर में क्या होता है कि हम जब आवाज़ को बढ़ाते हैं तो इसकी आवाज़ फट जाती है। जैसे हम स्पीकर के इसकी फुल वॉल्यूम को कर देते हैं यहाँ पर, तो इसमें आवाज़ को ये फाड़ने लगता है। ठीक है दोस्तों, ये मैंने आज से बहुत समय पहले बनाया था दोस्तों। तो फिलहाल मैं आज आपके लिए इसकी थोड़ी सी नॉलेज देने वाला हूँ कि इसमें आवाज़ फट क्यों रही है और इसमें क्या दिक्कत है जिससे इसकी आवाज़ फट रही है। जैसे मैं यहाँ पर मैंने ऑन कर लिया। ठीक है दोस्तों, आप लोग ध्यान से इसका साउंड वगैरह सुना। कम आवाज़ पे बजाओ तो एकदम क्लीन आवाज़ निकलेगी, और फुल आवाज़ कर दो तो उसका साउंड हमारा फटने रहेगा दोस्तों। तो ऐसा क्यों होता है? फिलहाल मैं दोस्तों यहाँ पर एक सॉन्ग को प्ले करता हूँ। सॉन्ग ऐसा प्ले करूँगा इसमें कॉपीराइट का कोई मतलब कोई लंगर ना हो। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमने यहाँ पर कर लिया है। जैसे कि दोस्तों हमने यहाँ पर हम दोस्तों केवल इसमें बेस का हम सॉन्ग को प्ले करेंगे। ठीक है दोस्तों, सिर्फ केवल बेस। ठीक है दोस्तों, केवल बेस हम इसमें सेट करेंगे। उसके बाद हम आपको इसके दिखाएंगे, इसके वोल्टेज चेक करके दिखाएंगे। वैसे नहीं दिखाएंगे, इस वोल्टेज को हम चेक करके दिखाएंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमने एक सॉन्ग को प्ले कर लेते हैं। पहले तो हमने ये वाला सॉन्ग दोस्तों यहाँ पर प्ले कर लिया है, और यहाँ पर हम इसे कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, बेस को हम यहाँ पर पूरा कर देते हैं, जिसकी हमारा कॉपीराइट नहीं है। इसी चक्कर में हम छनकार वगैरह, ये दोस्तों केवल हमारे यहाँ पर बेस है। ठीक है दोस्तों, अब इसमें दोस्तों हमारा फॉल्ट क्या है? जैसे कि हम यहाँ पर मीटर को रखते हैं दोस्तों, ध्यान से समझना दोस्तों पूरे फॉल्ट को। यहाँ पर जैसे इस मीटर को आपको दोस्तों यहाँ पर सेट करना है। अगर आपको कोई सा भी एम्पलीफायर है उसकी आपकी आवाज़ फट रही है दोस्तों, आप लोगों को सिंपली क्या करना है, वहाँ पर आपको किसी भी चीज मतलब वहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको जो आप मीटर का देख रहे हैं, मीटर की सुई को आपको यहाँ पर रख लेना है। ठीक है दोस्तों, डीसी पर। अगर आपको दोस्तों यहाँ पर आउटपुट चेक करोगे तो यहाँ पर आपका आउटपुट जैसे हम यहाँ पर चेक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर हमारा एसी पे हमें चेक करना पड़ेगा जैसे इस तरह से। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमने जैसे मीटर को रख लिया है दोस्तों। अब हम यहाँ पर इसका आपको आउटपुट चेक करके दिखाएंगे। ठीक है दोस्तों, हमने यहाँ पर रख लिया दोस्तों, और आप मीटर पर देखना। हम वॉल्यूम को फुल करेंगे दोस्तों। हमने वॉल्यूम हमारी पूरी फुल है, पर हमारा यहाँ पर आउटपुट में हमारा 11 वोल्ट दे रहा है दोस्तों। ये हमारा बहुत कम वोल्ट होता है दोस्तों एक अच्छे एम्पलीफायर के। दोस्तों हमारा 100 वाट का सेलकॉन का एम्पलीफायर बोर्ड। ठीक है दोस्तों, अब इसमें दोस्तों दूसरा फॉल्ट हमारे इसमें है क्या, हम फॉल्ट के बारे में चलते हैं। क्या ये फॉल्ट को हम दूर किस तरह कर सकते हैं? ठीक है दोस्तों, तो इस फॉल्ट को दूर करने के लिए अब दोस्तों हमने यहाँ पर अपने आउटपुट का चेक करा। आउटपुट पर हमारे यहाँ पर बहुत कम आ रहा है। ठीक है दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, हम इसको करेंगे दूसरी जगह पे चेक। तो दूसरी जगह पे किस तरह करना है, आपको यहाँ पर इस तरह मीटर को पकड़ लेना है। जैसे हमने मीटर को कुछ सही जगह पर रख लेते हैं। जब पहले तो हम मीटर को ऐसे रख लेते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आपको दिखाते हैं हम यहाँ के आपको वोल्टेज को चेक करना है। ठीक है दोस्तों, आपकी मेन सप्लाई है, मेन सप्लाई के वोल्टेज को आपको इस तरह चेक करना है। ठीक है दोस्तों, वो दोस्तों हमें पहले यहाँ से डीसी पे सेट करना पड़ेगा। तो हमारे यहाँ पे एसी वोल्ट निकलते हैं दोस्तों, यहाँ पर हमारे डीसी वोल्ट निकलते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमको इस तरह चेक करना है। ये हमारा 34 वोल्ट दिखा रहा है। ठीक है दोस्तों, जैसे मान लीजिए हम इस पिन को इस तरह से लगाएंगे, इस तरह से हमको पिन को सेट कर लेना है। ये हमारे अभी दोस्तों 34 वोल्ट दिखा रहा है। हम वॉल्यूम को फुल करेंगे हल्के लिए। ये हमारे पूरे 25 वोल्ट तक जाना है, बल्कि हमारे बोर्ड को क्या एक्टिंग होता है 35 का हमारा ये बोर्ड है। ठीक है दोस्तों, इस पर आप 35 दोगे तभी आपका ये अच्छा आउटपुट निकालता है। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हो दोस्तों, यहाँ पर हमसे यहाँ पर गलती क्या हुई थी तो दोस्तों वो मैं आपको बता दूँ। ये जो आप दोस्तों ट्रांसफॉर्म देख रहे हैं दोस्तों 12012 का 3 एम्पीयर का। ठीक है दोस्तों, 12012 का 3 एम्पीयर का, और हमने यहाँ पर एक कैपेसिटर को ज़्यादा लगा दिया, पर यहाँ पर हमारे वोल्ट हैं जो वोल्ट हमारे ज़्यादा दिखा रहा है। वोल्ट हमारे 35 दिखा रहा है, पर हम इसकी जब आवाज़ को बढ़ा देते हैं, जब इसकी आवाज़ बढ़ा देते हैं तो वहाँ पर हमारी इसकी आवाज़ फटने लगती है दोस्तों। फटने इसी चक्कर में लगती है क्योंकि दोस्तों हमारा जो यहाँ पर हमने ट्रांसफार्मर यूज़ करा है वो दोस्तों काफ़ी छोटा है। अगर दोस्तों आपके पास इस तरह का सेलकॉन कंपनी का अगर एम्पलीफायर है, आपके पास किसी भी अनदर कंपनी का एम्पलीफायर है, उसमें अगर आपकी आवाज़ फट रही है तो यहाँ पर आपको मीटर की सुई को लगा के उसके बोल्ट को चेक कर लेना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा आपके बोल्ट यहाँ पर घटना चाहिए, मेरी नज़र में 2 या 3 वोल्ट तक घटना चाहिए। यहाँ पर पूरे 10 वोल्ट तक यहाँ पर हमारे घट जा रहा है। 35 से हमारा 25 आ रहा है, तो इसलिए हमारा यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर हमें चेंज करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, हमें इसकी जगह पे चेंज हमारा यहाँ पर लगाना होगा 30 हमारे यहाँ पे चला सकते हैं हम इस पर 35 पे चला सकते हैं तो इस बोर्ड पे दोस्तों। वरना मेरा रेकमेंड यही करूँगा, अगर आपके पास सेलकॉन का 100 वाट का एम्पलीफायर दोस्तों, तो उसमें आपको
सेल कॉन में लगाने के लिए 35/0/35 से 30/0/30 का इस्तेमाल कीजिए। 12/0/12 का आपका नहीं चलेगा। अगर आप 12/0/12 का 5 एम्पीयर भी खरीद ले दोस्तों तब भी कोई फ़ायदा नहीं है दोस्तों। वहाँ पर आपके उस बोर्ड को पूरा करंट नहीं मिलेगा, इसी चक्कर में आपके एम्पलीफायर में आवाज़ फटेगी। ठीक है दोस्तों, अगर आपके 4440 एम्पलीफायर, अगर आपका कोई सा भी एम्पलीफायर है उसमें आप अगर रेडीमेड कहीं से खरीद के लेके आते हो, थोड़े समय बाद उसमें अगर आपकी आवाज़ फटती है तो उसका दोस्तों यही सोल्यूशन होता है। ठीक है दोस्तों, आई होप दोस्तों आप लोग ये छोटी सी नॉलेज आपको लोग पसंद आई तो वीडियो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट में। तो पावर दोस्तों आवाज़ किस लिए फटती है वो दोस्तों हमने आज इस वीडियो में आपको पूरा क्लियर बता दिया दोस्तों। आवाज़ फटने का दोस्तों यही रास्ता होता है।